लो भाई साहब, ये हमारे दीपू सेठ, इनको बाथरूम लग रही थी, बहुत मजा आ रही है। इनने अभी बाथरूम करी है, बहुत मजा आ रही है हमको। और हमारी टीम का पता नहीं कहाँ पर है। ये देखिए, पहलगाम से, चंदनवाड़ी से अमरनाथ की ओर चलते हुए देखिए, यहाँ पर लंगर चलता हुआ। और हमारे दीपू सेठ सोच रहे हैं कुछ लंगर में पेला है, खाने जा रहे हैं कुछ। चलो ठीक है सर, 15 मिनट।